और ये जो सामने सिटी नज़र आ रहा है आपको, ये कुवैत सिटी है, ये कैपिटल है कुवैत का, और ये बहुत ब्यूटीफुल सिटी है। मछलियाँ काफी पकड़ी हैं हमने यार। मछलियाँ वाह यार। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब देखने वालों का। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। तो ये मेरे चैनल पे बहुत देर बाद एक व्लॉग आने लगा है, और ये बेसिकली एक मिनी व्लॉग है। अच्छा, ठीक है। हम आए हुए हैं समंदर पे मछलियाँ पकड़ने। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये सामने जो आपको लाइटें नज़र आ रही है ना, ये जाबर ब्रिज है। ये जाबर ब्रिज पे, ये कुवैत का सबसे लंबा ब्रिज है, बल्कि पूरे अरबों में सबसे लंबा ब्रिज है ये। तो इधर साथ एक जजीरा लिंक्ड है इस पे छोटा सा, तो उधर हम रुके हैं। ये हमारी गाड़ी है। तो उससे मेरा क्या फायदा। और वो सामने लड़के लोग, अभी हम आए हैं मछलियाँ पकड़ने। तो मैंने सोचा चलो यार देर बाद सही, लेकिन मैं ज़रा दिखा दूँ आप लोगों को भी। और ये जो सामने सिटी नज़र आ रहा है आपको, ये कुवैत सिटी है, ये कैपिटल है कुवैत का, और ये बहुत ब्यूटीफुल सिटी है। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाऊं। ये देखो, अभी कैमरे में तो उस तरह नहीं कैप्चर हो रहा, लेकिन ये बहुत प्यारा नज़ारा है इधर से। तो अभी मैं साथ साथ आपको अपडेट करता रहूँगा, ताकि आप भी थोड़ा बहुत इंजॉय कर लो। ठीक है। हाँ जी अली भाई, हाय करो। मछली लगी कोई? ये सारे बॉयज लोग हैं, मछलियां पकड़ने आए हैं। मछलियां पकड़ी भी हैं 5-6, और अभी केकड़े जो है ना हमारे साथ खेल रहे हैं। अभी जरा फिर और अभी ट्राई है। ये हमारे यहाँ साहब है, सबसे पहले इन्होंने मछली पकड़ी थी। और ये हम ना एक जजीरे पे खड़े हैं। ये इधर भी देख सकते हैं आप, समंदर है, और ये सामने जो पूरी लाइटिंग आपको नजर आ रही है ना, ये इधर का जाबर ब्रिज है, और ये 47 किलोमीटर लॉन्ग लंबा है। और कुवैत का क्या, बल्कि सारे अरब कंट्रीज में सबसे लंबा ब्रिज है ये। और ये एक जजीरा है जिस पे हम खड़े हैं, फिशिंग कर रहे हैं। इसके आगे भी ये पुल है, आगे बहुत दूर तक जा रहा है, और ये बाइकर गुजर रहे हैं सामने से। ये कुवैती लोग घूमने आए हुए हैं रात को। उससे मुझे क्या फायदा हो रहा है। और ये हम एक जजीरे पे खड़े हैं, और इधर से ये कुवैत सिटी का नज़ारा है, बहुत प्यारा लग रहा है जो। A few moments later. सब लगी है कोई? मछलियाँ पकड़ना है, पांच को फड़ी है और मछली पकड़ी गई है। ये हमारे इमरान भाई हैं, बॉडी चेक कर सकते हैं आप इनकी। ये क्या बात है। ये चले हो, इमरान भाई जा रहे हैं, इनको कोई काम है, इन्होंने एयरपोर्ट जाना सुबह। तो ये अभी जा रहे हैं, और हम लोग अभी इधर ही हैं। हम मछलियाँ पकड़ के आएंगे, मछलियों के साथ साथ वो भी दिखा दें। जैसा कि आपको बताया था मछली पकड़ते हैं तो आपको दिखाते हैं। मछली लग गई है फाइनली। ये अली भाई मछली लेके आ रहे हैं जी। जैसा कि हमने आपको बताया था मछली तो आप सब भी ले आए जी, मछलियों की बारिश हो गई है, आप सब भी ले आए मछलियाँ। आज तो खुशियाँ। नहीं मछलियाँ तो अली भाई ने भी पकड़ लिया, सब ने भी पकड़ लिया। महंगी मछली फड़ ली। हाँ बनन गया टिक्कियां को पाक होया कि नहीं काम बनन गया सिरियां भी तो लाउणियां जे सिरियां दी कीमा जान दो अल्लाह वीरा बरदो ना ਲੈ ਵੱਡੀ ਆ ਸਹੀ नहीं आप साहब ने बड़ी मछली फड़ी है। मुझे याद आए ले जी मछली पकड़ी है, अभी और पकड़ते हैं और दिखाते हैं आपको। A few moments later. भाई साहब कुर्सियां की कही था डिस्पोजेबल कुर्सियां हैं फोल्डेबल कुर्सियां, ये हम फोल्डेबल फोल्डेबल कुर्सियां, पूरा माहौल बनाया हुआ हमने मजे वाला। पंजाबी बोल ला ये कुर्सियां देखो, पूरा माहौल बनया कि नहीं। फिर फिशिंग वाला जड़ा अही सियालकोटियां ते अही इंज ही बोलने हैं। हां ए देखो जी सामने कोई सिटी वेंदे दुनिया दा महंगा शहर है दिनार चल, जिदे विच दिनार चलदा दिनार। अबे जल्दी बोल। दिनार तो मैनू याद आया, मेरी टिकटॉक आईडी चौधरी दिनार, उन्होंने भी फॉलो करो। हाँ जी की लग गया, कुछ शार्क ही लग गई मेरे साहब।
लो जी मच्छी लगी ज अल्लाह खैर करे, खैर दी खबर आए। लो जी मच्छियां लगियां जे देखो हूं कोई नहीं लगी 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 एक लगी एक लगी एक लगी है। ਅੱਜ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੀ ਜੇ ਚਲ ਆ ਜਾ ਯਾਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚਲਾ ਪਤਾ ਉੜ ਕੇ ਹੋ ਜਾ ਆਜੋ ਯਾਰ ਆਜੋ ਫੜਾ ਆਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਗਿਆ ਕਾਰੋਬਾਰ। लो जी एक और मच्छी फड़ी जाए गाइस। ग्रुप ਦੀ ਸੁੱਟ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਵੀਡੀਓ नहीं व्लॉग YouTube ਤੇ ਚੜੇਗਾ। ਉਹ ਲਾਦ ਨਹੀਂ 40 ਦੀ YouTube ਉਹ ਔਲਾਦ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਚੜਨ ਦੇ ਆ ਵਲੌਗ। ਹਾਂਜੀ ਨਸੀਰ ਭਾਈ ਕੁੰਡੀ ਪਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਖਿੱਚ ਕੇ ਤੇ ਆ ਯਾਰ ਕਿੰਨੂ ਲੱਗੀ ਮੱਛੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਤੇ ਕੋਈ ਲੱਗੀ ਹੋਏ ਵਾਹ ਵਧੀਆ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਰਿਹਾ ਉਹ A few moments later. ਪਾਪੀ ਨਾ ਡਿੱਗ ਪਾ ਨਾਲ। ਉਹ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਦਾ ਉਹਨੂੰ ਛਡਾ ਤੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਪੈ ਗਈ। ये मछली आई है एक मिनट ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਬਸ एक मिनट ਜਾ ਛੱਡ आ गई। ये है जी ये मछली पकड़ी है एक और। ਹੈਲੋ ਭਈਆ ਆਈ ਜੇ ਵੱਡੀ ਉਹ ਜਿਹਾ ਫੜੀ हादसा भी फड़ ले हादसा बड़ी मच्छी फड़ी यार हादसा क्या बात है। ले जी ये हमारा काम जोरों शोर से जारी है। कल का मेरे हिसाब से कल का लंच हो रहा है साडा इत्थे प्रीपेयर। A few moments later. फाइनली हमने फिशिंग वगैरह कर ली है। 2:30 बज गए हैं रात के। अभी हम वापसी की तैयारी कर रहे हैं। अभी हम कर रहे हैं सामान की पैकिंग। ये गाड़ी में चेयर्स रखी हैं बाकी भी सामान कर रहे हैं पैक और अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। वो मच्छियां भाई यार आप सब ये इधर आओ चाचा मछलियां काफी पकड़ियां हमने यार। मच्छियां वावा यार। अभी हम कर रहे हैं वापसी की तैयारी। अभी हम घर जाने लगे हैं यार। टाइम वाकई बहुत ज्यादा हो गया। जी तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं जी अपने घर पे तकरीबन और टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया और थक भी बहुत ज़्यादा गया हूं मैं। अभी जो आगे सोने लगे हैं तो अभी का व्लॉग इधर ख़त्म हो रहा है। आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए ओका। फोन गिर गया था।